दोस्तों आपने YouTube शॉर्ट्स और Instagram रील्स पे ऐसी ट्रेंडिंग रील्स तो देखी होंगी जिसमें बहुत अलग तरह के साउंड इफेक्ट्स यूज होते हैं, लेकिन आपको पता ही नहीं कि वो कहां से डाउनलोड करने और क्या टाइप करना पड़ेगा उनके लिए। तो मैं बता देता हूँ। मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तो राम निकला रे, देव मानुस निकला रे। ट्रिक जानने से पहले ये वीडियो को लाइक करके सेव जरूर कर लेना ताकि ये ट्रिक भूलो नहीं। तो सबसे पहले तुम्हें गूगल पर माई इंस्टेंट सर्च करना है और ये वेबसाइट पर आ जाना है जिसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं और ये सब कैटेगरी वाइज हैं जो कि तुमने प्रैंक वीडियोस और मीम्स में देखे होंगे जिन्हें तुम फ्री में डाउनलोड कर सकते हो।